नमस्ते सभी को, हार्ड रिसेट इन्फो चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में दिखाऊं कैसे Oppo Reno 13 पर कीबोर्ड साउंड को सक्षम अक्षम कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने कीबोर्ड की सेटिंग्स खोलें और अब प्रेफरेंस पर जाएं। यहाँ नीचे स्क्रॉल करें जब तक कि आपको की प्रेस ना दिखे और यहाँ आपके पास की प्रेस पर साउंड है और अब आपका कीबोर्ड साउंड चालू है, लेकिन जब आप इसे फिर से क्लिक करेंगे तो यह अक्षम हो जाएगा। बस इतना ही। आपका धन्यवाद देखने के लिए। लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो में मिलते हैं। अगले वीडियो में अलविदा।